Subscribe our channel and hit the bell icon to get the latest update of your world. सीरियल कुंडली भाग्य के एक बार फिर से नई अपडेट लेकर हाजिर हैं हम, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं कि अपकमिंग ट्रैक होने वाला है काफ़ी इंटरेस्टिंग, क्योंकि अपकमिंग ट्रैक में आप देखिएगा कैसे कहानी बहुत इंटरेस्टिंग मोड़ लेने वाली है। जी हाँ, आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि आखिरकार पृथ्वी के पास फ़ोन आने वाला है ऋषभ का। जी हाँ, और ऐसे में ऋषभ फ़ोन करके बताने वाला है कि वो बहुत जल्द वापसी कर रहा है। जी हाँ, और ये सुनते ही हालत ख़राब हो जाने वाली है पृथ्वी के। यानी अभी प्रीता से वो काफ़ी परेशान था, उसे लग रहा था कि प्रीता सब कुछ छीन लेगी, और अब तो ऋषभ ही वापस आ रहा है। देखना दिलचस्प होने वाला है कि आखिर कैसी होती है कहानी, किस तरीके से ऋषभ फ़ोन करके पृथ्वी को डराता है। Subscribe our channel and hit the bell icon to get the latest update of your world.